क्या आपके जबड़े के आसपास दर्द होता है? गरम, ठंडा या मीठा खाने में दांतों के जबड़े पर दबाव पड़ता है, या फिर जैसे ही आप नींद से जागते हैं दंत में पसीने की आवाज सुनाई देती है, तो ये सब ब्रक्सिज्म के सिम्टम्स हो सकते हैं। यदि आपको ऐसे लक्षण हैं तो आप इसका इलाज घर बैठे अस्पताल ऐप के विशेषज्ञों से करा सकते हैं। बायो में दिए गए लिंक से आप अस्पताल ऐप को मुफ्त में डाउनलोड करें और नीचे दिए गए नंबर पर मिस कॉल करें।